जैसा कि आप देख रहे हो, इस 36 इंच सीलिंग फ़ैन है। बहुत साउंड प्रॉब्लम कर रहा था, बहुत आवाज़ कर रहा था और चलने पर ये गर्म हवा दे रहा था। तो इसको हम ले आए हैं, रिपेयर करेंगे कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। ऐसा क्या था कि ये गर्म हवा दे रहा था चलने पर और साउंड प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा थी इसमें और गच गच करता था। तो जैसा कि देख रहे हैं चल रहा है, इसमें चलने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हवा गर्म दे रहा है और कुछ टाइम में आवाज़ करने लगता है। तो अभी हम इसको ओपन करेंगे, दिखाएंगे आपको कि इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है। जो 36 इंच ये फ़ैन होते हैं बहुत हाई स्पीड में चलते हैं। देखिए हमने जैसे खोला वैसे ये खुल गया आसानी से, इसमें ज़्यादा ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करना पड़ा। इसका मतलब इसकी सीट लूज है, ये देख सकते हैं आप, ये नीचे की सीट लूज है। तो हम ये फाइल्स लेंगे, फाइल को लेकर ऐसे चोंट मारेंगे, रेती भी बोलते हैं इसको, रेती से हम ऐसे चोंट मारेंगे तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा कट हो जाएगा, जिससे कि वायरिंग में सपोर्ट हो जाएगा। और वायरिंग भी इसकी घिस गई है, जो इसका ये शाफ्ट है आप देख सकते हो, तो ये जो है पूरा चिकना हो गया है और कट गया है। तो इसको कट मारना ज़रूरी है। और देखिए इसमें कितनी ज़्यादा साउंड प्रॉब्लम आ रही है वायरिंग में, इसी की आवाज़ आ रही थी। तो ये इसकी वायरिंग जो है बदलनी पड़ेगी, क्योंकि यदि यही वायरिंग में ग्रीस ऑयल वगैरह कर देंगे तब भी ये कुछ दिनों के बाद ये आवाज़ फिर करेगी, इसलिए इसको चेंज करना ज़रूरी है। और देखना, क्योंकि इसके वायरिंग प्रॉब्लम की वजह से ये पंखा हीट भी हो गया है। इसको हम वायरिंग को निकालेंगे और नई वायरिंग डालेंगे और बहुत अच्छे तरीके से इसको हम सेट करेंगे, फिट करेंगे। तो आप देख लेना कि कैसे आसानी से करेंगे। तो देखिए साउंड प्रॉब्लम, इसमें आवाज़ आ रही है वायरिंग की, ऐसे आपको घुमा के देख लेना है। तो ये कूलर है जो कि 6201, इससे वायरिंग निकलेगी तो लंबी हो जाएगी। ऐसे हम आपको दिखाते हैं कि कैसे वायरिंग निकालना पड़ेगा। तो ऐसे आसानी से निकालेंगे, देखिए निकल गई। बहुत मतलब लूज़ थी वायरिंग, भी बहुत ज़्यादा लूज़ हो गई थी, इस वजह से आसानी से निकल गई, इसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं आया। तो अब इसमें हम लगाएंगे नई वायरिंग। और देख लीजिए इसको घुमा के देख रहे हैं तो इसमें बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, खिर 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 ऐसे आवाज़ आ रही, लेकिन जब चल रहा था तो और ज़्यादा आवाज़ आ रही थी। तो ये देखिए नई वायरिंग लगा के ऐसे ठोकेंगे, लेकिन ये अंदर भी लूजिंग प्रॉब्लम है, अंदर भी लूज प्रॉब्लम है, इसलिए ऐसे ठोक दिया। देख लिए बाहर निकल गई। तो अब क्या करेंगे, इसकी सीट बनाएंगे, ढक्कन की भी सीट बनानी पड़ेगी अब, तभी ये पंखा बढ़िया स्पीड में चलेगा, नहीं तो फिर आवाज़ करेगा। तो देखिए इसकी सीट बनाने लायक नहीं है, इसलिए हम फेविक्विक लगा दिए हैं। अब फेविक्विक लगा के इसमें मिट्टी लगा रहा हूँ साइड साइड से, ताकि थोड़ा ये मोटा हो जाए, जो कि इसका ढक्कन का जो जहाँ पे वायरिंग लगती है वो थोड़ा पतला होगा। इस वजह से घिसने की वजह से वायरिंग जो है ऊपर निकल जा रही थी, लूजिंग प्रॉब्लम। तो अब जो है तो फेविक्विक लगा के थोड़ा मिट्टी लगा दिया तो अब टाइट हो गई है, अब इसमें दिक्कत नहीं आएगी। देखिए आसानी से अब जो है नहीं गई, चोट मारने पर गई है, तो अब सेट हो गई है। अब इसमें हम इसको स्टेटर को लगाएंगे, तो इसमें भी ज़्यादा इसका जो शाफ्ट है घिस गया है। तो इसमें भी, क्योंकि सीट बनाने के बाद भी ये इसमें ज़्यादा लूजिंग प्रॉब्लम था, इसलिए अब देखिए इसमें भी मिट्टी लगा रहा हूँ ताकि ये लूज ना हो। ये इसीलिए कर रहा हूँ क्योंकि ज़्यादा चोट मारेंगे तो इसकी पेपर झड़ जाएंगे और फिर वाइंडिंग नई से करनी पड़ेगी, इनका खर्चा डबल बढ़ जाएगा। इसलिए इसी में काम चला रहे हैं, क्योंकि अभी जब तक चले अभी तब तक तो ठीक है, नहीं तो फिर तो वाइंडिंग करना पड़ेगा और इसका स्टेटर ही बदला जाएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें लूजिंग प्रॉब्लम हो गया है। तो देखिए, क्योंकि एक बार फेविक्विक लगा के और दोबारा से मिट्टी डाला, अब तीसरे बार फेविक्विक लगा के मिट्टी डाल रहा हूँ, ताकि अब जो है अब टाइट जा रहा है। अब देखिए अब नीचे नहीं जा रहा अपने आप। तब इसको हमको बहुत आसानी से सेट करना है। देखिए ये कूलर है हमारा, जो कि सारे पंखे खोलते हैं इसी से हम, और सेट भी करते हैं, फिट करते हैं। तो देखिए अब इसको आसानी से ऐसे दबाएंगे तो ये अपने स्टेटर और रोटर के साइज़ में आ जाएगा। स्टेटर जो है रोटर के साइज़ में आ जाएगा, तो फिर इसमें पेपर झड़ने के कोई चांस नहीं होते। देख लीजिए इसको आसानी से हम घुमा रहे हैं और ये स्टेटर नीचे जा रहा है, जो कि रोटर के लेवल में आ गया है। ये है तरीका दोस्तों। तो वीडियो आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, और कमेंट के माध्यम से आप पूछ सकते हो कोई प्रॉब्लम आती है। ऐसे सीलिंग फैन में गर्म हवा दे रहा है और चल रहा है हाई स्पीड में, तो देखिए ये भी चल रहा है, ओके हो चुका है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। और देख लीजिए इसमें 2 फेविक्विक हमने लगा दिया,
मतलब 10 रुपये का फेविक्विक से ये काम हो गया, नहीं तो इनका समझ लीजिए नया स्टेटर डालना पड़ता।